भैंसे की तरह गांठ फाड़ रहा है। वे जब उठाने में गांठ फट रही है तो उठाई क्यों रहा है? जिनको अभी तक नहीं पता कि ये जानवर कहाँ से है, तो मैं उनको बता दूं, यह मोटा पाकिस्तान से और इसका नाम है खान बाबा। इसके नाम में बस बाबा है, बाकी सब हरकतें जानवरों जैसी। क्या फायदा है इसी शरीर का मोटे, जो 2-4 बोरिया भी ना उठा पा। मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही कि वो वहाँ की भूखमरी में फल फूल कैसे रहा है। हाथी के बच्चे कम से कम भूसा की बोरी तो छुपा लेते। साफ साफ दिख रहा है। बताओ यार, इससे भूसा भी नहीं उठाया गया और इससे उम्मीद ही क्या है मोटे से।